बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं इमरान ख़ान और आप देख रहे हैं इमरान पिजन लवर्स। गाइस, ये मैं एक और टेडी जोड़ा लेके आया हूं आपके लिए। बहुत ही खूबसूरत और इनका जो है सीना देखें आप, इनकी आइस भी देख सकते हैं वैसे ही खड़े। ये फीमेल है, इसकी आँख में चमक देखें। और इसको मैं नाम तो नहीं दूंगा कि कौन सा है, क्योंकि ये मेरी अपनी होम ब्रीड है और ये ख़ुद ही बनाया हुआ जोड़ा है मैंने। मेरे अपने घर के बच्चे थे ये, और ये टेडियों से नहीं बने हैं, टेडी। देखिए आप, मैं आपको इसको पहले भी मैंने वीडियो में कहा है कि मैं पकड़ के दिखा देता आपको, लेकिन मैं अकेले होने की वजह से नहीं दिखा पा रहा। फर्स्ट टाइम ये केज के अंदर होते हैं। फर्स्ट टाइम ये इस तरह खुले में आए तो डर भी रहे हैं। तो गाइज़, आपको अगर ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि मुझे भी मज़ा आए और मुझे पता भी चले कि मेरे कबूतरों में कुछ है। तो काइंडली सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। गाइस, इसका आप सीना देखें, माशाल्लाह पूरा बना हुआ। ये फीमेल है, ये सामने की तरफ फेज है, और वो मेल है। इसका भी देखें आप, चेस्ट कितना प्यारा है, और इसकी आइस। आ जाओ बाहर, रोशनी की तरफ आ जाओ। बहुत ही समझदार हैं और सियान इनके अंदर माशाल्लाह बहुत प्यारी है। ये है गाइस। तो गाइस, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा क्योंकि पहचानने वाले वो पल भर के अंदर पहचान जाते हैं कबूतर को। और बहुत अच्छे अच्छे उस्ताद हैं हमारे यहाँ, बहुत अच्छे अच्छे शौकीन हैं हमारे पाकिस्तान में। पाकिस्तान से बाहर भी बहुत अच्छे शौकीन हैं, और सब उस्ताद बहुत एहतराम वाले हैं, सब शौकीन बहुत एहतराम वाले हैं। तो गाइस, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का, और मुझे इजाज़त दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।